Hello kids, today we are going to do the phonic sound of B. So let's start it with an interesting story. बंटी नाम का एक लड़का था, उसको बुक्स पढ़ने का बहुत शौक था, इसलिए वह हमेशा क्लास में फर्स्ट आता था। जब वो क्लास में फर्स्ट आया तो उसके मम्मी पापा ने उसको गिफ्ट लेके दिया, बैलून एंड बॉल गिफ्ट में दिए। बंटी ने बैलून को साइड में रख दिया और पहले बॉल के साथ खेलने लगा। जब उसने बॉल को फर्श पे हिट किया तो बॉल में से कैसी साउंड निकली? ब ब ब बंटी, ब बॉय, ब बुक, ब बैलून, ब बॉल। तो बी की फोनिक साउंड क्या है? ब।